मैं तो मालवी भी सीख ली। तो सर पूछे क्या उनसे? They are from विदेशी। वो क्या बोलते हैं? They are विदेशी, American, Russian। तो गाइज अभी हम निकल आए हैं वाटरफॉल से और पहुंचने वाले हैं होटल। अब भाई यहाँ पे तो घूम लिया, अब और अच्छी जगह जाएंगे। इससे मज़ा तो आया भाई, बहुत ज़्यादा एंजॉय किया हमने, बहुत मज़ा आया यहाँ पे। अभी और अच्छी जगह चलते हैं और आपको दिखाते हैं गाइस। हम लोग जब आ रहे थे सुबह 6 बजे, तब यहाँ पे कुछ खुला नहीं था, बट अब यहाँ का मार्केट खुल चुका है। और भाई कितना मस्त लग रहा है ना भाई, आधे मार्केट तो पीछे रह गए हैं। बाकी यहाँ पे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, बहुत अच्छे व्यू मिल रहे हैं। भाई कितना मस्त लग रहा है ना, अभी क्या मस्त व्यू आ रहा है इधर से। तो गाइस आ चुका है हमारा नाश्ता, और ये हमारा नाश्ता है। तो अब खाते हैं यार, भूख लगी है बहुत ज़्यादा, फिर मिलते हैं अपन। गाइस हो चुके हैं अपन रेडी, और अब चलते हैं कहीं और ले जा रहे हैं। तो देखते हैं भाई कहाँ ले जा रहे हैं। बाकी फुल एंजॉय करेंगे, मस्ती करेंगे, और देखते हैं। चलो लेट्स गो। तो गाइस अपन आ चुके हैं होटल के नीचे, और भाई अपनी ट्रैवलर तैयार है। तो गाइस हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से, हमारी ट्रैवलर आ रही है ऊपर। एक तो वो आ गई आगे, अभी और आ रही है आगे। गाइस हमारी ट्रैवलर आ चुकी है, अब हम बैठने जा रहे हैं उसमें। तो गाइस आ चुके हैं हम अपने ट्रैवलर में, और भाई अब चलते हैं कहाँ पे जा रहे हैं, कहाँ पे जाएंगे रे? पहले अपन कहाँ पे जा रहे हैं? स्टेडियम। चलो स्टेडियम चलते हैं भाई, देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। तो गाइस हम लोग जा रहे हैं धर्मशाला स्टेडियम, और भाई हम लोग इतने लोग हैं इस ट्रैवलर में, फुल एंजॉय करेंगे, है ना? यस। Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
देखो भयंकर वही मेरी आंखें जो देखती है ना वो सच है। अबे S23 अल्ट्रा होता तो भाई खतरनाक, आप देख रहे हो कैसे दिख रहा हूँ। Oh my God. आओ। हाड़ दुंगला में तो हमेशा 12 महीना पड़ता है इससे, मतलब आगे लेह लद्दाख से। जन्नत भाई, क्या लग रहा है। नहीं भाई, इधर पूरी बस्ती है, बस्ती का बस्ती। वो भाई पूरा यू टर्न। पहाड़ तो देख। बहुत सारा टाइम लैप see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go,
क्या मस्त लग रहा है, ये ग्लेशियर्स दिख रहे हैं और भाई बहुत सारे मतलब क्या व्यू आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and हम लोग पहुंच चुके हैं हमारे प्लेस को। क्या है? अच्छा ये, ओ भाई उधर देखो माउंटेन ग्लेशियर क्या दिख रहा है भाई।